नीतीश कुमार की मानव श्रृंखला अब इतिहास के पन्नों में दर्ज हो चुकी है। इसने रिकॉर्ड भी बनाए और इसने वो सारी चीज़ें की जो नीतीश कुमार चाहते थे। इसके बहुत खूबसूरत वीडियोस हमने आपको दिखाए हैं, कुछ ऐसे पहलू भी दिखाए हैं जो कि उतने अच्छे नहीं लगे। हालांकि इस पूरे आयोजन का एक बदसूरत चेहरा भी था। उस बदसूरत चेहरे को अब आपकी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, आपने कल भी देखी होंगी, मगर आज हमारे पास एक वीडियो आया है। वैसे तो बता दें कि कल जिन बच्चों को स्कूल से लाया गया था इस मानव श्रृंखला में खड़ा करने के लिए, उनके पैरों में चप्पल नहीं थी, वो भूखे थे। कहा जा रहा है कि एक शिक्षक की मृत्यु भी हो गई थी लाइन में लगे और भूखे रहने की वजह से और ठंड की वजह से। ऐसे कई बच्चे थे जो बीमार पड़ गए। इनके लिए कोई इमरजेंसी की व्यवस्था भी नहीं की गई थी। बिहार के ऐसे दूर दराज इलाकों में भी ये लाइनें लगी हुई थी जहां पर लोगों के लिए 2 जून की रोटी तक नहीं होती है। ऐसी परिस्थितियों में कहीं ना कहीं ये सब कुछ बेमानी लग जाता है। तेजस्वी यादव ने भी कहा था कि अगर पेट खाली हो तो हरियाली की बात कैसे हो सकती है। कांग्रेस ने भी हमला किया था कि इस तरह के आइडिया को इम्प्लीमेंट करने से पहले हर व्यक्ति के घर में रोजी रोजगार पहुंचना चाहिए। ठीक है, नीतीश कुमार चाहते हैं कि हम जल जीवन और हरियाली की संरक्षण करें, हम पर्यावरण की रक्षा करें, मगर क्या एक सरकार के, एक राज्य के मुखिया का ये दायित्व नहीं बनता है कि वो सभी के घरों तक रोटी पहुंचाए, सभी के घरों तक रोजगार पहुंचाए? इन सवालों के साथ कल का मानव श्रृंखला खत्म हुआ था, मगर एक वीडियो हमारे हाथ लगा है जिसके आधार पर यह साबित हो सकता है कि कल की भीड़ में जो बच्चों को लाया गया था मानव श्रृंखला में, किस हालात में, किन परिस्थितियों में लाया गया था। अमानवीय कहना कहीं ना कहीं भूल होगी। ये परिस्थितियां पशुओं के लिए भी यूज नहीं की जाती हैं। आपको पता है कि पशुओं को ट्रांसपोर्ट करने के लिए अगर आप पिकअप वैन का यूज करते हैं और वो हाइजीनिक तरीके से आप यूज नहीं करते हैं, मतलब कि एक अगर हो गाड़ी पिकअप और उसमें आवश्यकता से अधिक 2-3 जानवरों को आप अगर लेकर ढोते हैं तो इसको लेकर भी कानून है। कृषि मंत्री और पशुपालन मंत्री लगातार अपने फेसबुक वॉल से और सरकार भी विज्ञापन जारी करके बताती है कि पशुओं की ढुलाई कैसी होनी चाहिए। मगर इन बच्चों की तस्वीरों को अब देख लीजिए। जहां एक तरफ पशुओं के लिए कानून बना रही है सरकार, क्या इन बच्चों के लिए कानून नहीं होना चाहिए था? क्या इस तरह से पशुओं से भी बदतर तरीके से इन छोटे मासूम बच्चों को ढोने का आदेश मिलना चाहिए था? क्या इस तरह की तस्वीरें देखकर आपको इस मानव श्रृंखला से नफरत नहीं हो रही है? हम नहीं चाहते कि आपको इस मानव श्रृंखला से नफरत हो, क्योंकि इसका कॉज बहुत अच्छा था, मगर जिस तरह से इसे इंप्लीमेंट किया गया कहीं ना कहीं यह साबित करता है कि प्रशासनिक चूक तो थी, साथ ही साथ प्रशासनिक अनदेखी भी थी। इस तरह के आयोजन करके अगर अपने चेहरे को चमकाना राजनीति है तब तो सरकार ने बहुत अच्छा किया है, मगर इस तरह के आयोजन का अगर मकसद लोगों के जीवन स्तर को बेहतर करना है तो इस तरह से पशुओं की तरह बच्चों को ढोकर लाना कहीं ना कहीं गलती थी। प्रत्येक शनिवार को एक नया नाटक देते हैं, तो उनके द्वारा लिखा हुआ गीत जल जीवन हरियाली के बारे में। हेलो कौन सा स्कूल का बच्चा है? श्रीपुर। कौन सा स्कूल? पूरा फुल नाम बताइए ना। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली 9386816700। धन्यवाद।